हेलो एवरीवन, मेरे यूट्यूब चैनल हेल्दी फिट्स में आप लोगों के स्वागत है। क्या आपको बार बार कोल्ड कफ हो रही है और रेस्पिरेटरी में समस्या और थ्रोट में आपके बार बार दर्द हो रही है और इन्फेक्शन हो रही है, टॉन्सिल के समस्या से जूझ रही है और आपको गले में खराश रहती है और अस्थमा से जूझ रहे हैं और आपके चेस्ट में इन्फेक्शन है और आपके कोल्ड कफ बार बार हो रही है और रेस्पिरेटरी में इश्यू है और आपके छाती में बहुत सा सांस फेरने में दिक्कत हो रही है। तो आज हम एक ऐसे नुस्खे लेकर आए हैं जिसके इस्तेमाल से आपको ये समस्या से निजात पा सकते हैं। इसके लिए हम यहाँ पर एक पोट लेंगे और वो पोट पर हम एक गिलास पानी डाल देंगे और हम इसमें मिलाएंगे 1 चम्मच के बराबर मुलेठी पाउडर। और ये मुलेठी पाउडर मिलाकर इसके 5 मिनट तक पका लेंगे, इसके आधे रहने तक, क्योंकि इस मुलेठी में ये हमारे आयुर्वेदिक उपचार में प्राचीन काल से इस उपयोग में किया जाता है, क्योंकि इसमें ब्रोंकोडायलेटर प्रॉपर्टीज पाया जाता है, जिससे हमारे होने वाले खांसी, जुकाम, अस्थमा और हमारे छाती चेस्ट में बहुत सा मकस जम गए हैं और लंग्स में बहुत खराब हो गए हैं और इसके इस्तेमाल से हमारे चेस्ट इन्फेक्शन को अच्छा बना देते हैं और मकस के तोड़ कर निकाल के हमारे लंग्स को साफ कर देते हैं, क्योंकि ये हमारे थ्रोट से जुड़ी हुई समस्या और रेस्पिरेटरी इशू में होने वाले समस्या को ठीक करने में मदद कर देते हैं। क्योंकि ये जेठी मधु बहुत लाभदायक है, ये कईयों रोग में इसके इस्तेमाल किया जाते हैं। आज हम ये सर्दी, जुकाम, खांसी से हम इसके बारे में हम बात कर रही हूँ। चलते हैं और इसके पकाने के लिए। ये पक कर रेडी हो चुकी है और इसके हम गिलास में डाल करके इसके हम सुबह शाम इसके हम खा लेंगे। इससे खाने से हमारे गले के सारा समस्या ठीक हो जाएगा। वीडियो कैसे लगे, अच्छी लगे तो लाइक कर देना, दोस्तों में शेयर कर देना ताकि दोस्तों को काम आ जाएगा। और सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा देना, ऑल में प्रेस कर देना, क्योंकि जब हम ऐसे ज्ञानवर्धक वीडियो बनाएंगे तो सबसे पहले आप लोग देख पाएंगे। बाय बाय, टेक केयर, थैंक यू।